वेलकम टू स्माइल चैनल आपनको जदि ए वीडियो टि भल लागिथि तबे ए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दतु एवं पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक कर दतु एहा द्वारा आपन हमर नवा वीडियो रो नोटिफिकेशन पाइ परबे तबे चालो त आरंभ करबा आजर वीडियो टि को संक्रामक रोग काक को आ जाय जेऊ रोग जणे रोगग्रस्त व्यक्ति जारु सुस्थ व्यक्ति को वायु माध्यम रे जल माध्यम रे खाद्य माध्यम रे विशोधित होय नथिबा सिलिंज माध्यम रे कीट पतंग माध्यम रे व्यापी थाए ताहाकु संक्रामक रोग कहा जाय। संक्रामक रोग रो निराकरण किपरि करिबा आमे सूर्यालोक घर को सूर्यालोक विशुद्ध वायु रखा घर को परिष्कार रखा घोड़ा जाइतिबा खाद्य खाइबा गरम क्षीर पीवा परिष्कार शौचालय व्यवहार करवा गोड़ नहीं डस्टबिन व्यवहार करवा राति शोला बेल मशारी टांगी शोवा खाइबा पूर्व हाथ धोवा आम घर चारिपक को सफा सुतरा रखा। रोग सृष्टि होवार प्रधान कारण गुड़िक कौन स्वास्थ्य रक्षा नियम न मानवा ही हूँ रोग कारण अस्वस्थ परिवेश रही हूँ रोग कारण नियमित सुषम खाद्य गरम खाद्य न खाइबा दूषित जलपान करवा दूषित खाद्य खाइबा ही हूँ प्रकृत रोग कारण। कीट मैंने की खेती कर जिया दादा सेवक अंकुशकर्मी से मैंने जीवाणु नदी से मैंने गोटे कीट से मैंने आम शरीर को आम शरीर को प्रवेश कर आम शरीर रक्त शोषण करती आम से जीवाणु द्वारा आम रोगाक्रांत होता आम रोगाक्रांत होता जीव मान कीट मान अंडा अंडा मटी भितर रही था अंकुशकुर्मी अंडा एत क्षुद्र जे जहाँ एक शक्तिजुक्त आणुविकण तंत्र देखिपर जीवाणु वंश वृद्धि किपर रखा जीवाणुर वंश वृद्धि किपर रखा आम चारिपाखर परिवेश को सफा रखा परिष्कार घर रहा गाधुआघर परिश्रागार शौचालय को सफा सुतरा रखा पानी को छाणवा फुटे पीवा पानी को फुटाई छाणी पीवा राति मशारी टांगी शोवा कारण एवं जो भुवनेश्वर से डेंगू होमती माइनोफिलिस मशा कामुड़े मैलेरिया रोग होता है एडिस मशा कामुड़े डेंगू ज्वर होता है क्यूलेक्स मशा कामुड़े बात ज्वर होता है से आमको मशारी टांगी शोवाक पड़ता है। जनक अन्य जन को संक्रमण किपर रोकवा जनगण आम रोगग्रस्त व्यक्ति को गोटे घर अलग कर रखा जमी आम घर अन्य सदस्य मैंने पाखक न जापे रोगी को देखाशुना करुवा व्यक्ति केवल तक जावा रोगग्रस्त व्यक्ति साबुन पोषाकपत्र बासन उषण अलग रखा एमती घर अन्य सदस्य मैंने व्यवहार कर व्यवहार कर सारापर आम गरम फुटी पानी रे गरम या पानी रे आम सफा करवा गाँव में स्वास्थ्यकर्मी को रोगग्रस्त व्यक्ति विषय जनवा। थैंक यू बहुत भल कह तुम मैंने।